सुबह उठ जब वो बाल बांधती है, मानो सारी ऊर्जा एक साथ साधती है। दर्पण के सामने जब केस खोलती है, मानो अपना आत्मविश्वास तोलती है। अपनी बिखरी इच्छाओं को निहारती है, नियति को कर्तव्यमान बाल संवारती है। रूप निहार एक क्षण वो स्मृतियों में खो जाती है, दूजे क्षण वो मांग भर शाश्वत संस्कार हो जाती है। फिर वो गुनगुनाती बाल गूंथती है, मानो अपना वो अस्तित्व ढूंढती है। इसी ऊहापोह में नारी का जीवन चक्र चलता है, तभी तो मकान एक घर, घर एक मंदिर बनता है।